स्कूल से नौकरी तक के सफर में एक कमाल की चीज सीखने को मिली। जब स्कूल में थे, स्कूल का बस्ता बड़ा भारी लगता था। हम सोचते थे कि यार कब नौकरी लगेगी, एक हल्का सा बस्ता लेकर ऑफिस जाएंगे, खूब मजे करेंगे जिंदगी में। लेकिन जब स्कूल से नौकरी तक का सफर तय किया ना, तो समझ में आया कि स्कूल का बस्ता भले ही भारी था, मगर जिम्मेदारियां बहुत कम थी। लेकिन जब से नौकरी में आए हैं, तब से बस्ता तो बड़ा हल्का है, लेकिन जिम्मेदारियां बहुत भारी हैं साहब।